हेलो मिस्टर कार्तिक जी, आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है, कृपया फोन उठा लीजिए। मिस्टर कार्तिक जी, प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है, कृपया फोन उठा लीजिए। कार्तिक साहब, आपके चाहने वाले आपको याद कर रहे हैं, कृपया फोन उठा लीजिए ना प्लीज।